Distinguished guests, respected colleagues, and my dear students, Assalamu alaikum. I welcome our guests to Textile Institute of Asian Civilization, Qaid-e-Azam University, Islamabad. Textile Institute of Asian Civilization was founded by Dr. Ahmed Hassan Dani in 1967, who was an internationally acclaimed archaeologist, historian, linguist, and one of the pioneers of archaeology in Pakistan. The institute offers PhD and MPhil in Asian Studies and MSc and BS in Archaeology with a special focus on fieldwork and documentation of archaeological sites. Our institute has signed MOUs with national and international entities for the promotion of archaeological research. TIAC also publishes biannual journal and has published 22 books on various topics focusing on heritage, culture, and archaeology. National and international seminars, workshops, conferences are another important feature of Textile Institute of Asian Civilization for the promotion and dissemination of researches and trainings. We have been organizing lectures, inviting eminent scholars regularly in Ahmed Hassan Dani Memorial Lecture Series, which is dedicated to the memory of Dr. Ahmed Hassan Dani, the noted Pakistani archaeologist and the founder of Textile Institute. In this connection, we are fortunate to have with us today Dr. Dalvir Singh Pannu, who will be speaking about his recently published book, The Sikh Heritage Beyond Borders. By profession, Dr. Dalvir Singh Pannu is an award-winning dentist and founder of Pannu Dental Group, which has 6 locations in Bay Area, California. His case reports have been showcased in the media, including on NBC, and he received the Keeping America Strong Award presented by a popular US syndicated TV program hosted by Emmy Award winner William Shatner. A proud recipient of Invisalign Innovator Award, Dr. Pannu has co-authored the book Essential of Implant Therapy and hosted the popular radio talk show Dentist on Air. Dr. Dalvir Singh Pannu was inspired to research and write the book Sikh Heritage Beyond the Borders by his long-standing passion for unearthing the narratives of Sikh historical and religious places displaced during the India-Pakistan partition of 1947. Dr. Singh dedicates this book to Guru Nanak on his 550th birthday and being celebrated around the globe in November 2019. I request Dr. Singh to share his experiences of his journey of writing this esteemed book. I hand over the microphone to you, Dr. Saham. Thank you very much. Thank you so much, Dr. Kiran, for your kind introduction. Sabse pehle, aap sabko, assalamu alaikum. It's an honor to be here at your prestigious university, Textile Institute of Ancient Civilizations. Dr. Zulfikar Ali Kolhoro, my friend Shahid Shabbir, aap sabhi jinki wajah se aaj main aaya hu, main aapka bahut tahe dil se shukriya ada karta hu. Aapne meri jyada dental background suni, wo actually maine wo अपना वो रेज़्यूमे डेंटल के लिए बनाया हुआ था, बट आई थिंक इट गॉट मिक्स्ड अप विद दिस टॉक्स. आई प्रेफर नॉट टू बी इंट्रोड्यूस्ड एज अ डेंटल. ये मेरा नया पैशन है जिसके लिए आई एम स्टार्टिंग अ न्यू जर्नी. आई डोंट नो इफ इट्स अ मिड लाइफ क्राइसिस और व्हाट, बट आई एम ट्राइंग टू गेट मोर इनटू हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, सिख हेरिटेज. दैट्स व्हाट माय वर्क हैज बीन फॉर लास्ट 12 इयर्स. मेरी सबसे पहली विजिट पाकिस्तान में थी 2008 में. मैं अपने ग्रैंड पेरेंट्स को उनका हमारा जो पुराना एंसेस्ट्रल होम है वो गोजरा के पास चक 46 GB है. मेरे फादर का जन्म वहाँ पे हुआ. माई मदर वॉज बॉर्न इन साहिवाल, जो मंटगुमरी था पहले. सो वी हैव वेरी लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ हेयरिंग अबाउट दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. ये सुनते ही हम बड़े हुए हैं, तो बचपन में लायलपुर की बातें सुन के ऐसा लगता था कि जैसे लोग अमेरिका जाना चाहते हैं, हम वैसे ही लायलपुर को देखना चाहते थे. मतलब माई ग्रैंड पेरेंट्स हैव बिन टेलिंग एंड मिसिंग दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड रियली रियली ग्रेशियसली. And that's how my desire to learn more about
the lands that are left in Pakistan, it started the journey. जब मैंने ये अपना काम शुरू किया हेरिटेज के कलेक्शन का, उस समय सोशल मीडिया नहीं था. इन 2008 देर वर नो सच थिंग्स एंड ऑल. देन आई स्टार्टेड मेकिंग सम फ्रेंड ऑन थ्रू न्यूज़ पेपर्स एंड ऑल. आई स्टार्टेड हायरिंग सम फोटोग्राफर्स हेयर एंड देयर, क्योंकि मुझे मालूम था पुरानी बुक से जो पुरानी एंशियंट स्क्रिप्चर्स है, मुझे उनको पढ़ने का बहुत शौक है. मैं अभी बैठा तो मेरा सबसे पहला ध्यान वो पर्शियन मैन्यूस्क्रिप्ट है, वहाँ पर जा रहा था. मतलब जो भी पुरानी हैंड रिटन ऐसी चीज़ें होती हैं, ऐसे गुरुमुखी में बहुत है, इंडो पर्शियन स्क्रिप्ट में बहुत है, अमृतसर में बहुत पढ़ी हुई हैं, दिल्ली आर्काइव्स में बहुत हैं, इवन यूएसए में मैं मंगवाता रहता हूँ. उनको डिसाइफर करके, उनको ट्रांसलेट करके जो अनपब्लिश्ड मटेरियल है, दैट इज एक्चुअली माय हॉबी. इट कैन बी इधर इन सिख बिल्डिंग्स और मुगल एरा बिल्डिंग्स और इवन उससे पहले इन ईरान, इन अफगानिस्तान, कहीं भी कुछ ऐसी इंस्क्रिप्शन मिलती है, उसको पढ़ने से मुझे मज़ा आता है कि मैं उस लिखने वाले के साथ जुड़ गया हूँ. सो when I started finding lot of those in Pakistan gurdwaras, जब photos आने लगी उसमें बहुत ऐसी थी जो गुरमुखी भी नहीं थी, जो लंडे स्क्रिप्ट थी, ऐसी स्क्रिप्ट थी जो आजकल कोई पढ़ने वाला है ही नहीं है. दैट फर्दर जनरेटेड माई इंटरेस्ट की किसी एकेडेमिक्स को आई नीड टू मेक सम फ्रेंड्स इन एकेडेमिक सर्कल सम हाउ. एंड आई लर्न अबाउट डॉक्टर जुल्फार अली कलवड़ो. मैंने इनको कॉन्टैक्ट करने की कोशिश की, बट एज ही इज इन एकेडेमिक्स प्रोफेसर एंड आई एम नो वन, सो ही हेल्प्ड मी लिटिल बिट, बट स्टिल It can't reach that point because I had not published any book. I had not reached any point कि जहाँ पे, because इनको ऐसे thousands approach आते होंगे for students, right? So it was very difficult for me to go to the next level. To reach that next level, I started getting books from the new authors like Dr. Kaloro again. I used your work a lot, sir, here also. उदासी saints के बारे में, Sikhs के बारे में, it's a very difficult topic for modern Sikh. Which is available only in Pakistan. जो सिंध के एरिया में हैं, जो सिख हैं, मीर्स हैं, पीर्स हैं, उनकी समाधें बहुत हैं, इवन इन पंजाब पार्ट. एंड द ओनली पर्सन हु हैज डन वर्क ऑन इट एकेडेमिकली इज डॉक्टर कलहोड़ो. सो आई हैड ऑलरेडी डेवलप्ड ह्यूज रिस्पेक्ट फॉर हिम कि पाकिस्तान में रहते हुए ये इतना उदासी पंथ के बारे में काम कर रहे हैं, और जो मेन स्ट्रीम सिखिज्म है उसमें वो निगलेक्टेड पोर्शन है, बिकॉज इट्स कंट्रोवर्शियल एंड इट्स कन्फ्यूजिंग. लेकिन अभी 10 मिनट पहले मैंने इनको बोला कि आई कुड नॉट इंक्लूड दैट इन दिस वॉल्यूम. अभी मैंने ये फर्स्ट वॉल्यूम लिखा है. द रीजन आई ट्राइड टू पुट वन चैप्टर बट इट वॉज कन्फ्यूजिंग, बट ही जस्ट सेड इट्स सो सिंपल, लाइक दैट इज अ कॉन्फिडेंस ही हैज अचीव्ड अप टू दैट रीजन. द रीजन आई एम टेलिंग यू दिस इज दैट स्पीकिंग इन फ्रंट ऑफ हिम राइट हियर इन फ्रंट ऑफ दिस ऑडियंस इज अ बिग बिग ऑनर फॉर मी हूज वर्क आई हैव बीन वॉचिंग अ लॉट. ओके, सो लेट मी टेल यू अबाउट दिस बुक. इस बुक में मैंने आई हैव कवर्ड 6 डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ पाकिस्तान एंड ईच बिल्डिंग दैट आई हैव टच्ड आई हैव वेंट टू द एक्सट्रीम टू फाइंड आउट द प्राइमरी सोर्सेज फ्रॉम इंडो पर्शियन स्क्रिप्ट्स, फ्रॉम गुरमुखी, फ्रॉम ब्रिटिश जनरल, फ्रॉम गजटियर्स, फ्रॉम गुरुबिलास पातशाह 6वीं, गुरुबिलास पातशाह 10वीं, सूर्य प्रकाश ग्रंथ, श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी कंपोजिशंस, यू नेम इट, एनी एंशियंट वर्क, ऑल द जन्म साखीज, देयर डिफरेंट वराइटीज. इन 84 बिल्डिंग्स के लिए कहीं भी आपको कभी लगे कि मुझे सिख हेरिटेज की फलाने फ्रेस्कोज पे काम करना है, मुझे कुछ रिसर्च करनी है, मुझे कुछ थीसिस करना है, वो गुरुद्वारा है. अब मैं वो सारा कुछ तो इस बुक में इंक्लूड नहीं कर सकता था. आई एम नॉट ए ऑथर एक्चुअली. तो मैंने सभी से थोड़ा थोड़ा कोटेशन लेके मैंने आपको साइटेशन उस पेज नंबर की दे दी है. माई जॉब इज टू गिव यू साइटेशन रेफरेंसेज. उसके लिए मैंने 22 पेज एंड में लगाए हैं एंड नोट्स के कि वो मैंने कहां से ली है. So my book does not make an interesting read. My dad is an author. He has written many books. उन्होंने book पढ़ी मेरी 10 मिनट कहते स्वाद नहीं आया. उनको स्वाद इस तरह आता है कि वो ट्रेवलॉग लिखते हैं कि बात बड़ी दिलचस्प ऐसी स्टोरी बनती है. I can't write like that because मुझे इसमें मजा आ रहा है कि मैं अपना वर्क कंपाइल करके आप लोगों को दूं. My target audience is history researchers or enthusiasts, जो भी पुरानी ancient civilization पढ़ना चाहते हैं. अभी ये इतनी ancient तो नहीं है, we can't say it's Tesla. लेकिन जो हालात बने हैं 47 के बाद वही हुआ है, सभी से उठ के चलेंगे. सो इट्स नो डिफरेंट टू मी वट एवर वी से. यहाँ पे पढ़ने वाले नहीं, यहाँ पे गुरुमुखी किसी को आती नहीं है. सो द फेट इज द सेम. सो माय जॉब इन दिस बुक इज टू गिव ऑल पॉसिबल रेफरेंसेस एंड ट्रांसलेट देम इनटू इंग्लिश फॉर यू गाइस एंड गिव द पेज नंबर कि मैंने कहां से उठाया है, क्योंकि मुझे कोई पीएचडी या थीसिस तो करना नहीं, मैं तो शौक से कर रहा हूं. सो I have taken liberty to take some block quotes from those books and followed Chicago style of manual to bring it to the international standards. ताकि अमेरिका में भी जो पढ़ रहे हैं history teachers वो book को बहुत like कर रहे हैं, because they need to see that level for my work. And लेकिन अगर आप let's say मेरी book पढ़ते हैं, you just read the chapter,
एंड यू डोंट गो टू दैट प्राइमरी रेफरेंस जहां पे उस पेज पे वो चीज लिखी हुई, यू गोना मिस द बिगर पिक्चर बिकॉज़ आई हैव इंक्लूडेड ओनली वेरी स्मॉल पीस. सो एक्चुअली दिस बुक इज नॉट रिटन बाय मी, यू कैन से इट्स रिटन बाय ऑल दोस पीपल इन द पास्ट मेनी सेंचुरीज जहां से मैंने ये उठा उठा के सामान कंपाइल किया. आई हैव जस्ट कंपाइल्ड द थिंग्स टुगेदर विद द मॉडर्न बिल्डिंग स्ट्रक्चर, क्योंकि बिल्डिंग स्ट्रक्चर जब तक आप नहीं देखेंगे तस्वीर में आप विजुअलाइज नहीं कर सकते हैं. और मैं रोज डेली 4-5 घंटे पाकिस्तान में रहता हूँ, लेकिन रहता मैं अमेरिका में हूँ. सो हाउ इज दैट पॉसिबल? सो आई एम वर्चुअली इन पाकिस्तान 4 to 5 आवर्स डेली एट लीस्ट, इट कैन बी इवन मोर फॉर लास्ट 12 ईयर्स. वो कैसे पॉसिबल है? बिकॉज आई एम ऑन गूगल, आई एम वॉचिंग इट, माई फ्रेंड्स फोटोग्राफर्स लाइक शायद शबीर जी, रिसर्चर्स लोकल, देर आर मेनी सोशल मीडिया प्लेयर्स एंड हैव लॉट ऑफ एंशियंट स्क्रिप्चर्स. तो मैं इस बिल्डिंग में ऐसे पहुंच जाता हूँ जैसे बाबा नानक अपने मर्दाना के साथ जा रहे हैं और मेरे फोटोग्राफर वहां पे बैठे हुए हैं, वो मुझे ड्रोन से इमेज भेज रहे हैं. सो आई कंप्लीटली गेट इन टू दैट साइट फॉर फ्यू वीक्स, जिस साइट पे भी मैं काम कर रहा होता हूँ. एंड तब मेरे कोई आई एम डेंटिस्ट, मेरा पेशेंट भी आता है, बस वो पेशेंट देख के फिर 10 मिनट के बाद मैं फिर उस जगह पे चला जाता हूँ. मतलब दैट्स हाउ एक बिल्डिंग के पीछे पड़ के समटाइम्स टेक्स मी 6 मंथ्स. और ऐसे बहुत सी बिल्डिंग्स हैं इसमें, इस बुक में, जो अब रेजिडेंस है, रेजिडेंस के अंदर एंटर करना बहुत मुश्किल है. सो फर्स्ट आई हैव टू फाइंड आउट कि उसके अंदर कौन रहता है, फिर उसको फेसबुक में मैं दोस्त बनाता हूँ. एंड देन वेरी स्लोली इट टेक्स टाइम, समटाइम्स इट टेक्स लॉट ऑफ पेशेंस. बहुत रिमोट एरियाज इन पाकिस्तान हैं जिनमें बहुत ब्यूटीफुल आर्ट वर्क है जो किसी को मालूम ही नहीं है, जो मैंने पटवारियों से, इंटरनल रेवेन्यू से, जो आपके डिपार्टमेंट हैं. वो एक्चुअली ये कैसे पॉसिबल हुआ? मेरा एक ऑफिस है इन फ्रीमॉन्ट सिटी इन कैलिफोर्निया, वन ऑफ माई ऑफिस, एंड मेजोरिटी ऑफ पाकिस्तानी पीपल लिव देयर एंड ऑल ऑफ देम आर, मोस्ट ऑफ देम आर माई पेशेंट्स. तो जब कोई अपना कोई रेवेन्यू ऑफिसर आकर चेयर पर बैठा हो, दांत दुखता हो, यू नो, आई कैन आस्क हिम प्लीज हेल्प मी, राइट? सो दैट्स व्हाई आई एम एबल टू गेट सम डेटा व्हिच मे नॉट हैव बीन पॉसिबल अदरवाइज. सो आई हैव सो फॉर वेरी लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा कि ये गुरुद्वारा की कितनी जमीन थी, कितने क्या रेवेन्यू था, कितना उसका रेवेन्यू होता था ब्रिटिश पीरियड में, उससे पहले भी, इवन फ्रॉम मुगल पीरियड्स आई हैव ट्राई टू वेंट कि कैसे ये चीजें पास ऑन होती थी बाय डिफरेंट पॉलिटिकल एरिनाज फॉर देयर ओन यूटिलिटी. ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है. पहले मुगल्स भी, कई ऐसे उदासी जगह हैं पाकिस्तान में जिनको इवन मुगल टाइम से ही दे वर पैटर्नाइज्ड बाय मुगल्स एंड देन दैट वाज कंटिन्यूड बाय महाराजा रणजीत सिंह एंड दैट वाज कंटिन्यूड बाय ब्रिटिश. तो ये एडमिनिस्ट्रेटर्स कैसे रिलीजन को अपने यूज के लिए करते हैं, और उसकी मैंने अमाउंट लिखी है. बहुत इंटरेस्टिंग है टू वॉच दैट ग्राफ. जब भी कोई नया रूलर आता है वो कैसे पुरानी चीज को देखता है और फिर रिलीजियस बिल्डिंग्स को अपने लिए वो यूज करता है. मतलब दैट्स हाउ द आर्ट हैज बीन फ्लोरिशिंग, क्योंकि ये रूलर्स होते हैं उनका अपना एक दे हैव ए इंटरेस्ट, जेन्युइन इंटरेस्ट, क्योंकि वहां पे पब्लिक आती है. अभी हम ये टॉक कर रहे हैं, वी आर मे बी 50 पीपल. कोई रिलीजियस सेरेमन हो रहा हो सिखिज्म का, देयर विल बी 100,000 पीपल. सो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू ब्रिंग पीपल ऑन एकेडमिक स्टेज. एकेडमिक्स जनरली टॉक, मैं तो जितनी बार गया हूं अपने डैड के साथ में जाता रहता हूं, ही इज ए ऑथर, राइट? तो ऑथर्स और दूसरे ऑथर सुनने वाले, सो दे आर इंटेलेक्चुअल स्कॉलर पीपल है. बट द रेगुलर पब्लिक, जो आम जनता है, जो लाखों की गिनती में है, वो कनेक्ट नहीं हो रहा है. सो देयर इज अ बिग कम्युनिकेशन गैप विद रेगुलर. और लेकिन वो रिलीजन से जुड़ते हैं. आप गुरुद्वारा मस्जिद मंदिर में जाओ, कोई वो सुनाने वाले जाते हैं, कथा सुनाने वाले हैं, और वहां पे इतने टीवी लगे होते हैं, इतने बड़े पंडाल होते हैं, उनको रोकना पड़ता है कि मतलब पीपल हैव टू डू दैट. सो इन दिस बुक आई हैव ट्राइड टू इंक्लूड दोज स्टोरीज जो वो कथावाचक सुनाते हैं, जिनके लिए लोग जाते हैं, एंड आई हैव ट्राइड टू गिव ए साइंटिफिक एविडेंस विद इट, ताकि जो अमेरिका में जैसे बच्चे हैं, जैसे मैं आपको 2-3 एग्जांपल देता हूँ. हमारे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ननकाना में गुरुद्वारा है, कि गुरु नानक जब धूप में सो रहे थे, एक कोबरा केम एंड उसने अपनी शैडो की गुरु साहब के लिए. अब जो अमेरिका में बच्चे हैं, या इवन हेयर सम पीपल हु आर इन रीजनिंग, दे विल आस्क व्हाट डिड द स्नेक कम, लाइक हाउ डिड दैट हैपन, वो आजकल स्नेक क्यों नहीं आता है, मतलब तभी गुरु पीर थे जो आज से 1,000 साल 500 साल पहले, तभी ऐसे करामात क्यों थी, आजकल के जमाने में क्यों नहीं हो रही हैं. सो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू आंसर दोज, बिकॉज इफ आई आंसर फ्रॉम माय साइंटिफिक बैकग्राउंड बीइंग अ डेंटिस्ट, देन अदर पीपल लाइक माय पेरेंट्स और माय ग्रैंड पेरेंट्स विल गेट वेरी ऑफेंडेड, दे आर नॉट गोना लिसन दैट. दैट मींस वो ये किताब नहीं पढ़ेंगे, वो मैं दूंगा किताब वो इधर रख देंगे कि ये एकेडमिक डिबेट्स के लिए है. सो टू राइट समथिंग विच इज रेड बाय दोज पीपल हु आर एक्चुअली डिवोटीज, and for you guys who are scientifically students who are trying to understand this, it was a difficult challenge for me. usme maine technique kya use ki hai, for every sikh anecdote jo bhi janam sakhi hai jisme kuch na kuch karamat zarur hai, jaise ye snake wale, uske against maine I have tried to find something comparable. kyunki kuch saal pehle mere actually pakistan ke kuch historian se baat ho rahi thi ki aap
ये पीएचडी थीसिस वगैरह क्यों नहीं करवाते हैं सिख स्टडीज में, इस्लाम पे तो बहुत कम पाकिस्तान में हो रहा है और माशाल्लाह होना भी चाहिए, यू नो इट्स समथिंग यू गाइस शुड डू इट. लेकिन कुछ बच्चे इवन 0.001% हमें दे दिए जाएं जो सिख बिल्डिंग्स है उस पर काम करें तो अच्छा होगा. बट हिज आंसर वॉज कि आपके सुपरफ्लूस बहुत है, मतलब आपकी जो गुरु साहब की लाइफ स्टोरीज हैं दे आर वेरी सुपरफ्लूस, उसमें गपौर संख बहुत है, मतलब पंजाबी में उन्होंने ऐसे मुझे बोला कि देर आर लॉट ऑफ करम आर्ट्स इन देयर. देन वॉट आई फाउंड वॉज दैट द एग्जैक्टली सेम थिंग आई फाउंड इन द सूफी मलफुजा, मतलब वो जो उनकी सूफियाना स्टोरीज हैं एग्जैक्टली सेम. ये जो मैंने सांप वाली स्टोरी बताई है दिस गोज बैक टू